સુરતમાં આપઘાતની વધી રહેલી ઘટનાઓ વચ્ચે જહાંગીરપુરામાં મહાનગરપાલિકાના આવાસમાં રહેતી એક ઓગણીસ વર્ષીય યુવતીએ આત્મહત્યા કરી લેતા ચકચાર મચી જવા પામી છે સુરતમાં ફરી આપઘાતની ઘટના સામે આવી છે વાત છે જહાંગીરપુરા વિસ્તારની સુરતના જહાંગીરપુરા વિસ્તારમાં આવેલા એસએમસી આવાસમાં રહેતી એક ઓગણીસ વર્ષીય રૂક્ષાનાએ ચોથા માળેથી કોદી આપઘાત કરી લીધો હતો આ ઓગણીસ વર્ષીય યુવતીએ ચોથા માળેથી કોદી આપઘાત કરી લેતા લોકટોળ ભેગું થયું હતું બનાવની જાણ થતાં જ પોલીસ કાફલો પણ ઘટના સ્થળે દોડી જવા પામ્યો હતો તો પોલીસની પ્રાથમિક તપાસમાં એવું સામે આવ્યું હતું કે છેલ્લા ઘણા સમયથી મૃતક મહિલા હેરાન કરતો હતો અને ફોન કરી ફોટાઓ વાયરલ કરવાની ધમકી પણ આપતો હોય જેથી યુવતીએ આપઘાત કરી લીધો હોવાના આક્ષેપો કરાયા છે બનાવ લઈને તાત્કાલિક જહાંગીરપુરા પોલીસે તપાસ હાથ ધરી યુવતીના આપઘાતની ફરિયાદ આક્ષેપો વચ્ચે પોલીસે યુવકની અટકાયત કરી હોવાની માહિતી મળી છે તો પોલીસે આ મામલે વધુ તપાસ પણ હાથ ધરી છે जी मेरा नाम मोहम्मद सादाब खान है मैं मुबारक का दोस्त हूँ घटना कब पड़ी थी सर ये हम मुझे कल शाम को छह बजे ऐसा फोन आया था कि मेरे दोस्त की बहन को किसी ने किसी लड़के ने मार के गया मेरे भाई ने कॉल किया तो मैं बया घर पे देखा तो वो घर पे नहीं थी फिर तो वापस मैं नीचे आया तो वापस कॉल आया कि वो टेरिस पे गई है कूदने के लिए तो मैं सात बजे के करीब टेरिस पे जब गया तो वो रो रही थी ऊपर कूदने के लिए जा रही थी तो मैं उसको पकड़ के लाया नीचे समझा के कि मेरी बहन है चल मैं तेरे साथ जो भी होगा मैं अच्छे से बात करता हूँ उसको समझाया फिर नीचे लेके गया फिर के पास पुलिस स्टेशन में कम्प्लेन किया सर ऐसी ऐसी बात है लड़का आया मार के गया धमकी दे रहा है हर दूसरे दिन बोलता है वीडियो वायरल कर दूंगा तुम्हारे भाई को मार दूंगा लड़के का पूरा नाम, नाम है असलम करके नाम बता रहे और उसका रहने वाला है ये शायद यूपी का ये भी है लेकिन इधर कहीं ये मेडिकल कॉलेज के पास रहता है झोपड़ापट्टी में और उसका एक भाई भी है अक्रम करके वो दोनों धमकी देते है डायरेक्ट या अगर मेरे से बात नहीं करेगी तो मैं मार दूंगा तेरे भाई को मार दूंगा ऐसा ऐसा धमकी दिया उसका हम लोग केस करके आ गए पुलिस स्टेशन में समझा के आए सब कुछ क्लियर हो गया था घर पे आए उसको समझाए हम लोग बैठ के आधा घंटा तक समझाए फिर ये बड़े भाई को बोला कि चलो नीचे जाते हैं नीचे छोटे भाई को घर पे छोड़ के आया था कि खाना बना रही देख लो इधर बैठना तो खाली दो मिनट के लिए नीचे आया बात करने के लिए किसी का फोन आया था उतने में वो टेरिस पे चढ़ गई और वहां से छलांग मार दिया सीधा उसके दिमाग में इतना वो बंदे ने डिप्रेशन डाल दिया था कि उसको कुछ दिख ही नहीं रहा था कि आगे क्या करना है हाल तो युवती ने आपघात ने लेने जांगीरपुरा पुलिस घटना से दौड़ी गई तपास शुरू कर जो के युवती ने आपघात मामले आक्षेपो कराया हो जंगे पर पुलिस तपास करी है ब्यूरो रिपोर्ट जी टेन